बारिश के चलते कच्चे मकानों के गिरने का सिलसिला जारी। बारिश के दौरान कच्चे मकान की छत गिरने से बुजुर्ग की हुई मौत। जी हां, यह पूरा मामला कानपुर का है। बीते दिनों हुई लगातार बारिश के चलते जहां कई ग्रामीण क्षेत्रों में दर्जनों कच्चे मकान गिरकर ध्वस्त हो गए थे, साथ ही मकान गिरने के चलते जहां कुछ लोगों की गृहस्थी बर्बाद हो जाने के साथ कुछ लोगों की मौत भी हो गई थी। वहीं शुक्रवार सुबह बारिश के दौरान कच्चे मकान की छत गिर जाने के कारण घर में सो रहे बुजुर्ग की दर्दनाक मौत हो गई। बताया जा रहा है कि जानकारी के अनुसार बताते चलें कि बुजुर्ग रामनाथ यादव, जो कि हिसार थाना क्षेत्र के इटहरा गांव के रहने वाला है, एक किसान है। रामनाथ के कोई भी संतान न होने के कारण उन्होंने अपने भतीजे को गोद ले रखा है। वहीं रामनाथ आज सुबह जब घर में चारपाई पर सो रहे थे कि तभी बारिश के दौरान कच्चे मकान की छत अचानक बुजुर्ग के ऊपर गिर गई, जिसके चलते बुजुर्ग मलबे में दब गया। वहीं मामले की जानकारी होते परिजनों ने आनन फानन में बुजुर्ग को मलबे से निकालने का प्रयास किया, लेकिन तब तक बुजुर्ग की मौत हो चुकी थी। वहीं इस घटना के चलते पूरे परिवार में कोहराम मच गया। बताया जा रहा है कि पुलिसिया कार्यवाही से बचने के चलते मृतक के परिवारजनों ने इस घटना की जानकारी पुलिस को खबर लिखे जाने तक नहीं दी। संवाददाता शनि क्या श्रीवास्तव। नाम है साहब? जी सर, देवेंद्र सिंह। किस गांव के निवासी हैं? सर इसी गाँव इटारा के। या आपके गांव में क्या घटना हुई है? जी सर, ये हमारे दादाजी हैं, हमारे पड़ोस में ही, जस्ट बगल में हमारा मकान है, ये बगल में ही है। और ये चारपाई पड़ी हुई है उनकी सर। और ऊपर जब ये बारिश हो रही थी सर, बारिश में अचानक ये गिर गया सर। जैसे गिरा, सब लोग हम जैसे ऊपर से आए नीचे सर, देखा यहाँ पे आके, देखने के बाद सर ये दबे हुए थे पूरी तरह से असमर्थ। मतलब हम देख रहे, उसको एक बार कोशिश भी किया, लेकिन जब लाचार हो गए तो सारे लोगों को बुलाया, गांव पे शोर मचाया, सब लोग आ गए और जल्दी से निकाला गया, लेकिन उनकी सांसें तब तक निकल चुकी थी सर।